As you just heard, Yukteswar Giri was a yogic scientist. I am still reading the book and I continue to read it, and the more I read it, the more it fascinates me. The Autobiography of a Yogi by Paramahansa Yogananda is such a treaty whereby he describes how Yukteswar Giri explained to him this universe as well as the cosmic universe as well as the astral universe. Now he says, as per Yukteswar Giri, and that will include the answer why Colonel Scott could not see the ashrams. He says that when God thinks of creating, he creates a causal body. Causal means karakshari. And the causal body is made up of ideas. And it is made up of 35 ideas, which could include anything which you can imagine right now. And then from causal body, we are turned into an astral body, which is formed of 19 elements, which include our emotions, our anger, our jealousy, everything. And the physical body is made up of 16 elements, which are metals and non-metals. Now, we are only confined to the physical body. We do not move ahead up to the astral body as well as to the causal body. Now, the cycle of life is to go from physical body to the causal body. And then we get self-attainment. Basically, as per Yukteswar Giriji, it can be achieved by Kriya Yoga, but different people have different notions. Gorakshnath ji ko padhoge to Hatha Yoga, Yukteswar Giriji ko padhenge Kriya Yoga, aur Yukteswar Giriji jinke shishya hain Lady Mahashya, उन्होंने क्रिया योग को, इस यूनिवर्स को, तब तक लैडी महाशय को कोई नहीं जानता था जब तक पॉल ब्रंटन ने लैडी महाशय से अपनी मुलाकात के बारे में नहीं लिखा। लैडी महाशय बनारस में रहते थे, एक क्लर्क रिटायर हुए थे, तो कौन जानेगा एक क्लर्क को, परंतु एक सिद्ध महात्मा थे गृहस्थ में रहते हुए। लैडी महाशय के गुरु थे महाअवतार बाबा जी। Now we have a living legend right now in our country, Shri M. He is a Muslim who has attained the heights by doing Kriya Yoga only. He is alive and I have met him. He also says that I got it from my Guru Maheshwaranath ji, who was into Nath sect, and Maheshwaranath ji got it from Mahavatar Baba ji. So Mahavatar Babaji is common to so many lineages. And Mahavatar Babaji ka kehte hain jisko darshan hota hai ya jisko milte hain wo pehle se hi jinhone kuch na kuch kiya hota hai kuch punya kamaya hota hai unko nischit roop pe milte hain aur aise hi wo Yukteswar Giri ko mile teen bar mile kitab likhne ke liye prerit kiya Holy Science. Or Holy Science is a combination of Bhagavad Gita and Bible. It is only the first one which has drawn common things between Bible and Bhagavad Gita. And it is also said that Christ, he got his teachings from Mahavatar Babaji. Ab Mahavatar Babaji jis shareer ko chahe le lete hain, jisko chahe jab darshan de dete hain. और ये महावतार बाबा जी का ही आश्रम है फूलों की घाटी से आगे, जिसको एक 4D आश्रम की संज्ञा दी गई। साइंस ने 4D आश्रम कहा उसे, बिकॉज वी कैन सी ओनली 3-dimensional थिंग्स एंड दैट आल्सो विद ग्रेट डिफिकल्टी, वी कैन नॉट सी द 4 dimensions. द 4th dimension वाज आल्सो डिस्क्राइब्ड बाय आइंस्टीन। अब महावतार बाबा जी ने युक्तेश्वर गिरी को 3 बार दर्शन दिए, प्रेरित किया, फिर जब किताब लिखनी शुरू की तब मिले, किताब पूर्ण होने के दिन स्वयं से मिले। जैसे तुलसीदास जी की रामायण के बारे में कहते हैं कि भगवान शंकर ने
उन्हें प्रेरित किया और फिर भगवान शंकर ने ही उस पर दस्तखत किए अंततः। इसी तरह से महाअवतार बाबा जी ने युक्तेश्वर गिरी की पुस्तक पर दस्तखत किए, तो वन कुड नो कि यस ही इज इन द फिजिकल बॉडी ऑल्सो। नाउ द क्वेश्चन रिमेन्स, हाउ कैन वी ऑल ऑल्सो गो अप टू दैट लेवल। आई पर्सनली फील कि हम जो काम भगवान ने हमें करने के लिए दिया है उसे यदि हम निष्काम भाव से करते हैं तो निश्चित रूप से हम भी वही अचीव कर सकते हैं जो और लोगों ने अचीव किया। सो देयरफॉर डू योर ड्यूटी एंड डू योर ड्यूटी विथ फुल कमिटमेंट विथ फुल डिवोशन एंड फुल एनर्जी एंड वन डे one achieves all this. As I said, autobiography of a yogi is one book. जितनी बार पढ़ो उतनी बार नई लगती है, हर बार कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। मैंने 10-15 बार पढ़ी है पर अभी तक उसका पूर्ण तथ्य मुझे मिल नहीं पाया। A similar book is ज्ञान गंज by Pandit Gopinath Kaviraj. A similar book, as I just said, Shri M ki hai, in the company of Himalayan monks, Himalayan rishiyon ki god mein, jahan par unhone bhi similar cheezein describe ki hain jo autobiography of yogi mein Yogananda ne describe ki hain aur Gyan Ganj mein Pandit Gopinath Kaviraj ne ki. Aisa hi kuch description Paul Brunton ke डिस्कवरी ऑफ सीक्रेट इंडिया में मिलता है। कितना सच, कितना इमेजिनेशन, आई डू नॉट नो, बट सर्टनली द पीपल इन फिजिक्स, पीपल इन केमिस्ट्री, पीपल इन बायोलॉजी कैन अंडरस्टैंड इट, बिकॉज फिजिकल बॉडी एज युक्तेश्वर गिरी सेज इज मेड अप ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। The astral body, he says, is made of lifetrons. I do not know what this element is. And the causal body is made by the God particles. But science is yet to discover all these elements. We are yet to discover all these elements. We are yet to find these elements. We are yet to know about these elements. Probably a combination of science and spirituality could give the answer. Yukteswar Giri was one such scientist, a yogic scientist, one who knew yoga, one who knew science, and he has tried to make a combination of yoga and science and give it to the modern world. Or Yukteswar Giri ka gyan Yoganand ko dena, koi aisa nahi tha raah chalte kisi ko de diya ya koi jisne zyada seva ki usko de diya. Jab jab aap payenge in logon ne, लहड़ी महाशय ने स्वयं से युक्तेश्वर गिरी को ढूंढा, युक्तेश्वर गिरी ने स्वयं से योगानंद को ढूंढा, ऐसा नहीं कि शिष्य गुरु को ढूंढता, परंतु गुरु भी सुपात्र को ढूंढते हैं। और युक्तेश्वर गिरी ने ढूंढकर मुकंद बोस को योगानंद बनाया और फिर परमहंस बनाया अपनी डेथ से जस्ट पहले। जस्ट ऑन द डे ऑफ हिज डेथ Yoganand became a paramhansa, means one who has attained everything. And then ये कहते हैं कि पहले से कहा गया था, महावतार बाबा ने युक्तेश्वर गिरी को कहा था कि एक ऐसा शिष्य तेरा मिलेगा जो वेस्टर्न वर्ल्ड में जाएगा, जो ईस्ट और वेस्ट को जोड़ेगा, और उसके बाद वो मुकंद घोष मिले, उस योगानंद परमहंस बने, और फिर उन्होंने जाके अमेरिका में अपना आश्रम एस्टेब्लिश किया। इसका मतलब यह हुआ कि जो कुछ भी भगवान चाहता है हमसे करा लेता है, हम करने वाले कोई नहीं है, जैसा कि गीता में कहा गया है कि मेरी मर्जी के बिना पत्ता भी नहीं हिल सकता। सो एवरीथिंग दैट वे, हम उतनी खेल खेल सकते हैं जितनी चाबी परमात्मा हमारे अंदर भरता है,
जितनी चाबी भरी राम ने उतना चले खिले। चाबी हमारे अंदर भरी हुई है, उस चाबी को जितना हम उसकी चूड़ियां कसेंगे उतनी ज्यादा देर तक वो चलेगा। सो ये क्रिया योग एक चाबी है हमारे अंदर खेल खिलाने की। जितने खेल हम खेलना चाहें हम खेल सकते हैं। हम भी वही कुछ कर सकते हैं जो इन सब लोगों ने किया। आवश्यकता केवल अपने सुख शक्तियों को जागृत करने की है। दिस इज एंड आई पर्सनली फील साइंस वालों को ये किताबें जरूर पढ़नी चाहिए ताकि वो कुछ ना कुछ और उसमें आगे निकाल सकते हैं और इस दुनिया को साइंटिफिकली प्रूव कर सकते हैं कि जिन लोगों को लोग अंधविश्वास कहकर या जिन चीजों को लोग बेतुकी बातें कहकर या जिन लोगों को लोग फालतू की बातें कहकर टाल देते हैं वो वाक्य में ही सत्य है। डैडी महाशय के बारे में कहते हैं कि चिड़िया तक को जिंदा कर सकते थे, यहां तक पहुंच गए थे, आदमी को जिंदा करने की शक्ति तक पहुंचने वाले थे, परंतु एक चिड़िया को जिंदा उन्होंने बहुत लोगों के सामने किया और व्यक्ति को जिंदा करने के लेवल तक वो पहुंचने वाले थे कि ही लेफ्ट दिस हेवनली बॉडी। Now that means he was destined to do up to that level only and further his disciples were to do further whatever things are required. Paul Brenton के सामने लैडी महाशय ने कहा कि तुम जिस फूल की खुशबू imagine करो that can be produced. And he thought about lilies. Lilies का perfume, लिलीज की खुशबू सुगंध उनको आने लगी। एंड पॉल ब्रेंटन ने कोई एक लिली के फूल की इच्छा नहीं की, उसने हजारों इच्छाएं लैडी महाशय के सामने दर्शाई जिनको पूर्ण किया गया। और सिमिलरली युक्तेश्वर गिरी ने, योगानंद ने जो कुछ कहा जिस चीज की इच्छा की उसको पूर्ण किया। और योगानंद लिखते हैं कि एक दिन मैंने उन्हें कहा कि मैं कश्मीर जाना चाहता हूं, उन्होंने कहा तू कश्मीर की यात्रा पर मत जा। बट ही सेज आई वाज डिटरमिंड, तो मैं पहले एक जगह गया वहां कुछ कारण ऐसे बने, फिर दूसरी जगह गया वहां कुछ कारण ऐसे बने, तीसरा कारण बना, चौथा, फाइनली उन्होंने मेरे साथियों को कहा कि तुम तो चले जाओ कलकत्ता पहुंचो, ये तुम्हें आके मिलता है कलकत्ता की ट्रेन पर चढ़ने से पहले। परंतु कलकत्ता की ट्रेन पर चढ़ने से पहले ही सेठ के गुरु ने कहा मेरे साथ खाना खा। खाना खाने से पहले कहता मैं अभी डाइनिंग रूम में पहुंचा ही नहीं था कि मेरे अंदर इतना जोर से पेट में दर्द हुआ और वॉमिटिंग होनी शुरू हुई कि मैं नियरली मर गया होता कि मैं अपने गुरु की गोद में गिरा। गुरु ने जस्ट मेरे माथे पर फेरा और मैं बिल्कुल आराम हो गया। और गुरु ने कहा कि अगर तू चला गया होता तो तेरे साथ क्या बीतती, यानी तू शायद जीवित भी ना रहता। तो उसकी समझ में आया कि जितने भी कारण सुबह से अब तक बने ना जाने के, वो शायद गुरु ने ही बनाए थे। गुरु वॉज शोइंग हिज पावर्स। सो डिफरेंटली डिफरेंट थिंग्स हैपन टू डिफरेंट पीपल। ओनली थिंग इज कि हम मानते नहीं है। जैसे माँ बाप भी हमें कुछ कहते हैं तो हम मानते नहीं है, बट माँ बाप का एक्सपीरियंस है। माँ बाप हमें कुछ कहते हैं हमें मान लेनी चाहिए। हमारे एल्डर्स, हमारे सीनियर्स हमें कुछ कहते हैं हमें मान लेनी चाहिए। The message which he wanted to give was कि गुरु की शक्ति को हम पहचान नहीं पाते, गुरु जो हमें कहता है हम समझ नहीं पाते, परंतु ये चीजें हमें बाद में समझ में आती हैं जब हम भुगत लेते हैं। इसलिए भुगत के समझो, उससे पहले ही आदमी यदि समझ ले तो इट इज फार बेटर। सो इट्स अ बुक वर्थ रीडिंग। Lot many anecdotes, lot many stories, lot many incidences to share with the common man that yes, God exists and there is existence of God and we must all agree to that. Thank you very much.